अस्सलाम वालेकुम जी। तो क्या हाल चाल है जी? उम्मीद करता हूँ खैर खैर से होंगे यार। वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग यार। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, एक प्यार सा कमेंट कर दो। तो यार जो आज का ब्लॉग है ना बड़ा मजेदार होने वाला है, क्योंकि यार आज पहली बात है मैं आपको चीजें दिखा दूँ। तो सारे देखो, हरकतें देखो इनकी। यार एक मिनट सब्र कर जा, सारा सस्पेंस खराब कर रहा है। चुप। तो व्लॉग का सीन ये है कि हमने सारों ने फैलाने हैं गुब्बारे फैलाएंगे। जिसकी चीख ज्यादा अच्छी होगी गुब्बारे की, और उसकी चीख के ऊपर सारे हंसने भी चाहिए, तो वो बंदा जीतेगा। उसके लिए ना हम बाद में सोचेंगे। फिलहाल गेम को शुरू करते हैं। चलो भाई, सारे बैठ चुके हैं। नीचे से हम ऊपर आ गया कि ज्यादा अच्छा सीटिंग का एरिया होगा। सारे तीनों जने बैठे ने। भाई जान व्लॉग की समझ आ गई है ना? क्या करना है? हंसाना है चीखा के नाल। गुब्बारे दी अपनी चीखा नहीं मारनी, गुब्बारे की चीखा मारनी है, ठीक है ना? तो तैयार है ना? यार तू बुलाई जा रहे हो तो मैं थे यार, सारा सस्पेंस खराब कर रहे हो तुम। मैं चपेड़ा मार के तेन थले छोड़ देना। बंदे बनो यार, थोड़ी सी चपेड़ा मार के थले छोड़ना। शुरू करने हैं। पहले पकड़ो इन्हें। शुरू कर दो। छोटा यही नहीं, अभी और सुनिए। हमारे साथ भी पहली बारी। अपनी मारा कर हंसना था। मारो नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, नहीं है कुछ भी कर पाँच चलो ले मर्जी बाबा कुर्सी की तरफ सुनती है। अगर मैं हंसना लग गया ना तो कैमरा हिलने लग जाएगा। कैमरा हिलने लग जाएगा फिर ना कहना। एक मिनट रुक। बात तुमने क्यों पूछा? ओए ये आवाज नहीं निकल रही यार। आवाज यार मेरा हाथा निकल गया ना तो हिलने लग जाएगा। मैं आपकी राय पता नहीं चीज में पाड़ गया। चलो जी भाई, कान बंद करने का रूल नहीं है। मेरा बड़े कान बंद बैठे हैं। अच्छा चलो जी, चीखा सुनने से तैयार हो। फाके तल्ला आ गया बस, उन कैमरा ही लेगा। गैस लीक हो रही है। पोस्ट कर। गला तो छोटा है। पहले राउंड का बिना
ਉਹ ਕੌਣ ਹੈ ਮਸਾ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਦਿਓ ਉਮਰ है ਅਮਾਰ ਹੈ ਅਮਾਰ ਉਮਰ ਹੈਗਾ ਦੂਸਰਾ ਰਾਉਂਡ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏਗਾ ਉਮਰ ਸੇ ਕਿਹੜਾ ਜਿੱਤਿਆ ਹੋਗਾ ਤਿੰਨ ਰਾਉਂਡ ਹੋਣਗੇ ਤਿੰਨ ਰਾਉਂਡ ਤਿੰਨ ਰਾਉਂਡ ਹੋਣਾ ਆਪਾਂ ਮੈਂ ਹਾਰ ਵੀ ਜਾਣਾ ਚੱਲ ਖੈਰ ਤੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਯਾਰ हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा चल बड़ा हाँ आवाज नहीं निकली वो बड़े में ला के फिर मारते हैं तो क्या वही बात करनी ओ भावे कैमरे च आवाज ही ना ये सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं अंधा हूँ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਤੇ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਅਸੀਂ ਮਜ਼ਾ ਕਰਦਾ ऐड की आवाज गुब्बारे से भी निकली समझ लो वो फिर वो ही बढ़िया ਆ ਮਾਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਬੋਆ ओए इस गैस को क्या कहती है ਕਿਸੋ पता नहीं कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं उसको CO2 लाल रंग छोड़ मार दी यानी नहीं हवा सीधा सीधा को हवा में कितना कहा है चल यार ये पोल्यूशन फैला पोल्यूशन अबे मेरा पोल्यूशन तो ऐसे है अगर मैं तेरा भाई लेके आऊंगा ये डूबे ले खत्म करो कुछ पूछा पूछा मैंने कुछ ये पाटेगा आज ओ ओए आवाज तू नहीं कटी ए बारो आई मैं ये जमीन गिर गई ਕਰੀਏ ਸ਼ੁਰੂ चल थल्ले ना जोर ला एंडे नालो इसे स्पीड लेके मार दे भाई तू जावा कर रहा किसे चिल्ला मैं चीखा खड़ा नहीं आ रही कार्बन डाइऑक्साइड की नीचे फैल ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਐ ਹੋਣਾ ਤੂੰ बाहर के सारे हैं लोग चलो जी और मेरी बात हां जी ਤੇਰੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ए इनसे तो बात लिखा दान आवाज कर रही तुम्हारे दी ਆਪਣਾ ਆ ਕੱਢ ਕਰ आगे आ रहा था मैं खुद गया था तू अगे आ पीछे आवाज तेरी कोई हटती आवाज ही नहीं करी अपनी गाना मेरी वो पिशावर की वजह से ना आवाज रुको जरा सबर करो बोर हो बस A few moments later. तो यार अभी शिक्षा करता हूँ मैं ब्लॉक में क्योंकि हमारे तीसरे राउंड के विनर जो है वो लंबू है इसको मारने को छूटी चाहिए क्योंकि इन्हें हमको किसी ने जितने नहीं देता तो बाकी नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी अगर आपको भी हंसा आया तो कमेंट्स में जरूर बताओ नहीं भी आया ना तो भी दस दो कि हंसा आपको आया कि नहीं आया नहीं तो बाकी नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी आज के लिए बस इतना ही ओके अल्लाह हाफिज़ तेनू है